शुमाली कश्मीर के ज़िला बांडीपोरा के sadunara और बानियारी इलाकों के मकीनों ने महकमा आरएनबी पर नाराजगी का इजहार करते हुए कहा कि sadunara से बानियारी तक सड़क की खस्ता हालत उनके लिए दर्द सर बन गई है। मुकामी लोगों का कहना है कि उन्होंने कई बार मुतलका महकमा को इस मसले से आगाह किया, लेकिन कोई अमली इकदाम नहीं उठाया गया। इन्होंने मजीद कहा कि सड़क की खराब हालत रोजमर्रा की जिंदगी को मुतासिर कर रही है। पैदल चलने वालों और ट्रांसपोर्टरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इलाके के मकीनों ने हुकूमत से अपील की है कि वो इस मसले पर फौरी मुदाखलत करे और सड़क की मरम्मत को तरजीही बुनियादों पर यकीनी बनाए ताकि अवाम को मजीद परेशानी का सामना न करना पड़े। मजीद इस बारे में लोगों का रोजमर्रा वादी कश्मीर से क्या कुछ कहना था, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। जनाब अर्ज कि बानियर पे तो sadunara सड़क खस्ता हाल, इसलिए गुजारिश करान कि तो मैडम कर तो मरम्मत कि सोन वात कुन हदस तहत। तो जनाब अगर बेमार क्या वगैरह तमिस लगान तकरीबन बानियर पे हजन तक लग 1 घंटे, तोतान सोन बेमार जनाब खस्ता हाल गोमुत। इसलिए गुजारिश करान गवर्नमेंटस गवर्नरस DC साहबस कि सड़क कर तो मरम्मत रिपेयरिंग गन हालत मतलब अत मैकडम जरूरत कहें कि वस मौसम सर्दी हालस अगर रिपेयरिंग करान क्या कुन हदस जनाब। मे नाव अब्दुलरहमान बाब रोड योर त्रोक अडवोत तम बानियरस त्रोक अडवोत तम sadunara तम त्रावन तौर त्रोक नी कहें बकाया मे युत वन।